Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you people are doing fine. I am fine and आप सबकी दुआओं से I am doing great in my life. Alhamdulillah. I am so much excited about today's video where I'll share my shoe shopping haul with you. कितने दिन से I was not able to shoot this video specifically जूतों वाली because I am somebody I love heels. I am so fond of heels. और मेरे साथ ऐसा होता है जब तक कि मैं रेडी हूँ फॉर सम इवेंट और गोइंग एनीवेयर, अच्छा मैं जब तक हील वाले शूज़ ना वियर कर लूँ मुझे ये होता है कि लुक इज़ इनकम्प्लीट. स्लाइड्स बेशक जितनी मर्जी अच्छी हूँ, बेशक जितनी मर्जी लाइक दे आर कॉस्टली ऑफ कोर्स, बट स्टिल आई वुड लव हील्स. I would love to wear heels every day, like every single day. बेशक मेरे पाँव दुख जाएं, कुछ हो जाए, लेकिन I would love to wear heels. और अभी जितने पैसे लग गए हैं सो कुछ अरसे तक तो I am not gonna buy any pair of shoes like for some time. ऐसे मैंने सोचा है, मैंने दिल को थोड़ी तसल्ली दी है, जो कि कुछ ही दिनों की बस बात है. अगर मैं कोई महंगी चीज़ ले लूँ, कुछ भी इट गैजेट, बी इट शूज़, कोई भी मेकअप की चीज़ है, कुछ भी है, तो मैं खुद को ऐसे समझा लेती हूँ कि मैं उसकी प्राइस को डिवाइड कर लेती हूँ. ठीक है, फॉर सपोज एक शूज़ हैं और वो मैंने 1 to 2 years चलाने हैं, बिकॉज मैं बोर नहीं होती. जिन चीज़ों पर मैं स्पेंड करती हूँ तो मैं उनसे बिल्कुल बोर नहीं होती, मैं उनको यूज़ करती रहती हूँ. सो मैं डिवाइड कर लेती हूँ कि अगर एक शूज़ है फॉर सपोज एक शूज़ है तो मैं उसको कितना टाइम वियर करने वाली हूँ, लाइक 2 years, 3 years, 4 years. उसकी कॉस्ट डिवाइड कर लेती हूँ 3-4 सालों में जितने भी दिन हैं, तो पर डे तो बहुत कम सी कॉस्ट आती है. तो इस तरह से मैं खुद को तसल्ली दे लेती हूँ कि कोई बात नहीं, अगर कोई महंगी चीज़ मैंने ले ली है तो कोई मसले वाली बात नहीं है, बिकॉज एक दिन पे डिवाइड करके तो इतनी सी अमाउंट ही आ रही है. इट माइट साउंड फनी, लेकिन मैं इस तरह से खुद को समझा लेती हूँ. दिस इज अ टिप फॉर यू टू. ओके, सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, और ये वाले जो शूज़ हैं, लाइक आई ऑलवेज वॉन्टेड टू गेट माई हैंड्स ऑन दीज सिंस लॉन्ग. आई मीन लॉन्ग, ये मेरे इतने कोई फेवरेट शूज़ थे. आई मीन मैंने इन को लाइक अनबॉक्स करने के लिए बहुत वेट किया है, ऑल्दो मैंने इनको ऑलरेडी अनबॉक्स कर लिया है बिकॉज आई वाज सो एक्साइटेड. एंड जस्ट लुक एट द कलर, द डिज़ाइन, एंड आई एम इन लव विद दिस हील. लाइक दिस इज समथिंग रियली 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 एक्साइटिंग. I am a big fan of heels always, and I am so excited. Like, this is fancy, this is casual. I mean, I am obsessed with this. And just look at the beauty. I mean, पता नहीं क्यों I am so much obsessed with makeup. I am so much obsessed with like getting things. And if somebody says कि मैं show off कर रही हूँ, so मैं शो ऑफ नहीं करी. दिस इज़ जस्ट एन अनबॉक्सिंग वीडियो एंड दैट्स इट. वो शूज़ था लेने के बाद जो कि लाइक इतनी सारी इसकी प्राइस ड्रॉप हो गई एंड इट हर्टेड मी अ लॉट, बट इट्स ओके. आई मीन आई गॉट इट. लेट्स सी द नेक्स्ट वन, एंड दिस इज़ बाय फेथ. लेट मी ओपन इट and you can see, I mean, I was obsessed with this color. Like, this is a sort of ivory champagne or mixture. Phone में maybe it's looking like gold, but it's not that gold. और ये वाला color मैं कब से ढूंढ रही थी and I really liked this one. I am more obsessed with closed shoes. मुझे खुले जूते लाइक पहले भी नहीं पहनती थी और कभी कभी पहन भी लेती हूँ, बट आई एम ऑब्सेस्ड विद लाइक कोट्स. आई डोंट नो व्हाई. मे बी मेरा जो पाँव है ना वो थोड़ा सा चौड़ा है, सो खुले जूते मुझे नहीं सूट करते. दैट्स व्हाई आई ऑलवेज वियर क्लोज्ड शूज़. बहुत सालों से, लाइक 10-12 साल से आई वियर क्लोज्ड शूज़.
ताकि उस तरह से लुक थोड़ी सी बेहतर लगती है. आई मीन इट्स ओनली अबाउट स्टाइलिंग, बाकी हर चीज़ हर तरह की बॉडी पर सूट कर जाती है. जस्ट लुक एट द हील एंड द कलर. आई मीन दिस इज़ द रियल ब्यूटी. So by Moda in Palais, and it was about billing or cheesing. So just look at this black beauty. Let my camera focus more on it. It is simple, it is elegant, it is like party wear, normal wear. The way you want to style it, you can. Fancy भी पहन सकते हैं, normal भी पहन सकते हैं. I mean, just look at this. एक टाइम था मैं सिर्फ ब्लैक जूते ही ज़्यादातर पहनती थी और लेती भी होती थी. आई डोंट नो वाई, बट माई फादर ऑलवेज यूज टू से मी कि ब्लैक जूते हर सूट के साथ बड़े ग्रेसफुल लगते हैं. एंड समहाउ आई स्टार्टेड बिलीविंग दैट, और मैं फिर ब्लैक ही ज़्यादा लेती थी. उप्स, मैंने इसको एक्साइटमेंट के चक्कर में जो है ना वो गिरा दिया. सो या, इट लुक्स बेटर दिस वे. आई मीन, लेट्स अनबॉक्स द नेक्स्ट वन. एंड दिस इज़ द इनवॉइस और इसकी सारी चीज़ें. एंड ये कलर, like ये कलर I was literally finding on all the Pakistani pages, but I couldn't find this one. Like this is teal, this is blue mix kind of thing. और ये पहना हुआ कोई इतना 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 स्टाइलो लगा है ना, I cannot tell you. I mean, just look at the color. मैं इसमें मुझे सबसे ज़्यादा ना इसका कलर और एक इसकी हील, बिकॉज इसका अपना कलर इज समथिंग ब्लूइश और टील काइंड ऑफ, और इसकी जो हील थी दैट वाज ब्लैक. सो दिस वाज ऑल इन वन, अ ग्रेट प्रोडक्ट टू पिक. लेट माई कैमरा फोकस मोर ऑन द बो. एंड इसका टेक्सचर इज़ वेलवेट. एंड मुझे ये चीज़ बहुत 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 प्यारी लगी. इस पर ब्लैक डायमंड हैं और ब्लैक डायमंड के साथ दे हैव मैच्ड दिस ब्लैक हील. सो आई रियली लाइक दिस वन. अब मेरा कैमरा ज़्यादा बेहतर तौर पर फोकस कर रहा है. एंड नाउ दिस वन, दिस इज़ द satin block heels in maroonish color. Look at this one. This is maroonish or reddish kind of satin block heels. मुझे like इसकी platform heels काफ़ी अच्छी लगी थी, काफ़ी मज़े की, काफ़ी comfortable. And I'll style them in my coming videos. I'll try to make more content और मैं सारी चीज़ें style करके भी post करूँ content. So this is how it looks. एंड ये कंफर्टेबल इस वजह से है बिकॉज इसके बैक पे स्ट्रैप है. सो एक ये वाले थे लाइक जो ओपन थे, और एक वो स्टार्ट वाले पीप टोज. एंड दीज आर कूजी से मेंट स्लीपर्स, जिसके बारे में कुछ दिन पहले आई शेयर्ड अ स्टोरी ऑन इंस्टाग्राम. सो दीज आर लाइक फ्रॉम प्राइमार्क आई गेस. सो दिस इज़ द कलर. इसमें मुझे कलर बहुत अच्छा लगा था और ये बहुत ही कंफर्टेबल है, लाइक कारपेट स्लिपर्स के तौर पर यू कैन यूज़ दैम ईजीली. Hope you have enjoyed my video, and if you have enjoyed my video then do like it. and अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लें. आऊंगी मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें. स्टे हैप्पी, स्टे ब्लेस्ड, स्टे पॉजिटिव एंड डू लव योरसेल्फ. अल्लाह हाफिज.